Yo, what's up guys? Welcome to another gameplay video. तो भाई आप लोगों का स्वागत है another gameplay videos of कैरम बोर्ड में। तो भाई मैंने कल एक वीडियो अपलोड की थी और फिर उसमें मेरा साउंड नहीं आ रहा था, पता नहीं क्यों। तो फिर आज देखते हैं कि भैया साउंड आता है कि नहीं। तो अभी भैया हम लोग इसको भैया मार लेते हैं, ठीक है। तो इसको मार कर भैया हम लोग अभी भैया इसको भी मार सकते क्या। इसको भी हमने मार लिया है एंड अभी इसको मार देते हैं एंड इसको भी हमने मार लिया है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी भैया हम लोग इस वाली कॉइन को मारेंगे, ठीक है। इस वाली कॉइन को हम लोग मारते हैं तो इजीली भैया अपना ब्रेक टू फिनिश हो गया है भाई, कुछ भी कहो। तो यहाँ पे इसको हमने मार लिया एंड भैया अभी हम लोग भैया इसको मार लेते हैं। अभी भैया इसको मार लेते हैं और भैया मेरा भाई यहाँ पर हल्ला बचा कर भैया मेरा जो है ना वो भैया मतलब शॉट भैया खराब कर दिया भाई मेरे भाई। मैंने तो इसका ही वीडियो देख रहा हूँ। और भैया मेरा भाई बहुत ही हल्ला बजा, एक नंबर का हराम खोर है भाई मेरा भाई, ठीक है। तो अभी किसको बोला? तो अभी भैया हम लोग यहाँ पर इसको भी मार लेते हैं। इसका वीडियो देख रहा हूँ। तो भाई यहाँ पर भैया आप लोग देख सकते हो कि भैया अपना जो ओपोनेंट है भैया बहुत ही ज़्यादा फायर कर रहा है अपने सामने। तो भैया अभी इसका फायर भैया इसी के सामने फट हो गया। तो भैया अभी हम लोग इसको भैया हम लोग मार लेते हैं एंड भैया यहाँ पर हमने इसको फिनिश कर लिया है। ओ भाई वाह।